चाहे आप बूढ़े हो या जवान, एक बाल भी सफेद नहीं रहेगा इस आसान बेस्ट होम रेमेडी से। इसके लिए आपको 2 बादाम, कुछ प्याज के छिलके और 1 चम्मच मेथी दाना लेकर तवे पर इतना भूनना है कि इसका जो कलर है वो ब्लैक हो जाना चाहिए। अब इसको आपको पीस लेना है पाउडर फॉर्म में। इस पाउडर को आप स्टोर कर सकते हो। अब हम प्रिपेयर करेंगे हमारी होम रेमेडी, तो उसके लिए मैंने 2 चम्मच वही पाउडर लिया है, बाकी स्टोर कर लिया। 1 विटामिन ई का कैप्सूल और साथ ही डाला है कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल बालों की ग्रोथ को प्रमोट करता है और आपके बालों को देता है अच्छी हेल्थ। मैंने आपको टैग भी किया है, आप वहां से चेक कर सकते हो। अब आपको इसको ब्रश की हेल्प से अपने बालों की जड़ों में अच्छे से लगाना है, क्योंकि ये हाथ काले कर सकता है। जी हाँ, लगाने के बाद 2-3 मिनट के लिए मसाज भी करें, और जब आप इसको शैम्पू करेंगे हमेशा उससे 2 घंटे पहले आपको लगाना है। उसके बाद आप शैम्पू कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें, फॉलो फॉर मोर। बाय बाय।